ये देखिए दोस्तों, ये फ़ैन का जो है ऐसा आवाज़ आ रहा है। तो चलिए देख लेते हैं इसमें फ़ैन ओपन करके लैपटॉप की क्या है इसमें प्रॉब्लम। ये सारे स्क्रू जो है प्रॉपर तरीके से ओपन कर लेने हैं। सारे स्क्रू खोल लेने के बाद जो है धीरे से हमें ये ओपन कर लेना है। उसके बाद देख सकते हो ये फ़ैन हमारा कंप्लीट है, लेकिन ये थोड़ा, ये देख सकते हो इसमें से साउंड आ रहा है, तो ये इसमें हमें कुछ प्रॉब्लम लग रहा है। तो चलिए इसे जो है ओपन कर लेते हैं। ये देख सकते हो दोस्तों, हमने जो है निकाल लिया, लेकिन इसमें जो है अटका हुआ है बीच में, ये रहा, इस जगह पे कुछ जो है अटका हुआ है। तो हमें सेफली निकाल लेना है कि फ़ैन डैमेज ना हो उस तरह से। देख सकते हो दोस्तों, हमने जो है वो निकाल लिया है। तो ये फ़ैन हमारा एकदम कम्प्लीटली वर्किंग हो गया है। ये देख सकते हो कम्प्लीटली जो है घूम रहा है, कोई इश्यू नहीं है। ये फ़ैन हम वापस से इसमें प्लग कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने वापस से चालू कर लिया है और हमारा जो प्रॉब्लम साउंड आ रहा था ये हमारा सोल्व हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को देखते रहिए। कुछ भी अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो हमें कमेंट करके बता सकते हो, तो मैं आपको जो है सोल्यूशन बता सकता हूँ। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।